असल सोशल सुषम फैमिली कैसे आप लोग उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे लाहौर के बाद जैसे ही गधे का गोश्त इस्लामाबाद में बिकना शुरू हुआ तो मेम्स की भरमार हो गई है जी हाँ जहाँ लोग पहले ये बातें किए दिखाई देते थे कि लाहौरी जो है वो गधे का गोश्त खाते हैं या गदे के गोश् खाने से बच नहीं सके तो वहीं पर अब इस्लामाबाद भी जो है उसके बारे में भी बहुत सारी बातें हो रही हैं कि वहाँ के लोगों ने भी गदे का गोश्त चख ही लिया है क्या वहाँ की मार्केट्स में खुलेआम गधे की फरोख्त की जा रही थी ये मामला इतना हसास है इस पर बात करेंगे बताएंगे कि एक फूड अथॉरिटी ने जब छापा मारा एक फार्म हाउस के ऊपर तो वहां पर कितने गधों की तादाद में आ, वहां पर गधे खड़े थे और आपको ये आ, बताने वाली हूं कि कितने मन गोश्त वहां से बरामद किया गया इस गोश्त को किस मकासद के लिए वहां पर रखा गया था अब इस कोष के साथ क्या किया जा रहा है वहां पर मौजूद एक गैर मुल्की शहरी जिसने सबको हिलाकर रख दिया है उसकी मौजूदगी जो है वो बड़ी ही अजीब और हैरत में आपको डाल देगी इस शख्स का सिर्फ नब्बे दिन पहले वीजा मिला इसको पाकिस्तान का और और ये पाकिस्तान आया और किस खतरनाक काजयम के साथ ये पाकिस्तान आया था इसका जिक्र करेंगे और अब आपको बताएंगे कि ये अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया गया है और इसको कौन सी सजा होने जा रही है और गोश्त से मुतल आपको ये भी बताने वाली हूँ कि अब क्या ये गोश्त जो है आ ये फरोख्त हो रहा था इस्लामाबाद में या फिर इसके पीछे कोई और वजह थी तमाम तरह तफसी आपके सामने रखने वाली हूँ लेकिन अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो आप लोग जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए ये तो बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ने तो का गोश्त चखा ही चखा है जनाब बहुत सारी बातें हुई बहुत सारे मीम्स बने बहुत सारा मजाक बना क्या पता आपको कि शायद कहीं गलती से आपने गधे का गोश्त खा लिया हो लेकिन अगर आपको इस चीज का इल्म नहीं और गलती से आप कोई हराम चीज खा भी लेते हैं तो इसका इसका गुनाह जो है वो आपके सर नहीं बल्कि उसके सर जाएगा जिसने जानते बूझते हुए आपको कैसी ऐसी कोई हराम चीज खिलाई है अब आपको बताऊंगी कि ये अफसोसनाक वाक्य जो कि इस्लामाबाद में पेश आया है 26 या 27 जुलाई 2025 को यह अफसोसनाक वाक्य पेश आया है जब फूड अथॉरिटी वालों ने यहाँ पर तिरनोल का जो इलाका है इस्लामाबाद में वहां पर छापा मारा एक फार्म हाउस के ऊपर इतला थी वहां पर और फूड अथॉरिटी ने जनाब लोगों के तहफ के लिए और उनको मौसर किस्म की खुराक और फूड पहुंचाने के लिए जब यहाँ पर छापा मारा तो फूड अथॉरिटी वाले देखकर डर गए और वहां पर लोगों की दौड़े लग गई क्योंकि वहां पर मौजूद थे चालीस से पचास गधे जो कि बिल्कुल जिंदा खड़े थे और उनको इस तरीके से बांधा गया था जैसे कि प्रॉपर उनकी कुर्बानी का टाइम आएगा और इसके साथ ही वहां पर हजार मन और पच्चीस मन भी कहा जा रहा है जनाब इस तादाद में वहां पर उसका गोश्त मिला गधे का और देखकर सब लोग वहां पर चौंक गए हैरान हो गए कि आखिर ये गोश्त कहाँ सप्लाई किया जा रहा था गोश्त प्रॉपर पैकिंग्स में था और मुख्तलिफ गाड़ियों के अंदर उसको लोड किया जा रहा था जब फूड अथॉरिटी वालों ने यह गोश्त पकड़ा तो इसको तल्फ करने का जनाब काम जो है वो शुरू किया इसके साथ ही वहां पर एक गैर मुल्की शहरी की मौजूदगी ने फूड अथॉरिटी वालों को हिला कर रख दिया वो शख्स वहां पर क्या कर रहा था आपको बताते हैं कि यह शख्स जिसका सिर्फ नब्बे दिन पहले पाकिस्तान आने के लिए वीजा लगा था ये कौन से खतरनाक अजायम लेकर पाकिस्तान आया था जी हाँ इसका ताल्लुक चीन से है ये शख्स चीनी है और इस शख्स के बारे में अगर बात करें तो ये शख्स जो है वहां पर गदे का जो था उसकी सप्लाई करता था ना सिर्फ चाइना में बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी इसके मकासद थे इस गोश्त को फरोख्त करने के लेकिन क्योंकि वो जानता था कि पाकिस्तानी जो है वो हलाल और हराम का फर्क जो है थोड़ा रखते हैं तो जनाब इसीलिए इस चीनी ने सोचा कि इसने कुछ दो से तीन कंपनीज़ जो थी अपनी वो इनके साथ रजिस्टर्ड कर रखी थी जिनके प्रॉपर तरीके से लाइसेंस इशू किए गए थे इस फार्म हाउस के साथ जहां पर ये गधों का गोश्त जो था ये चाइना सप्लाई किया जाता था यहां मैं आपको एक चीज तो क्लियर कर दूं कि आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं ये गोश्त इस्लामाबाद में फरोख्त नहीं हो रहा था क्या सबूत है इस पर भी बात करते हैं लेकिन आपको बताऊंगी कि इस शहरी की यानी कि इस चीनी शहरी की जो नीयत थी वो ये थी कि ये गोश्त सारे का सारा जो था इसकी सप्लाई जानी थी चाइना में यानी कि पाकिस्तान में ये फरोख्त नहीं होना था और अब तक इस्लामाबाद की किसी भी मार्केट में गदे के गोश्त फरोख्त होने की कोई भी किसी भी किस्म की तस्दीक नहीं हुई और ना ही कोई सबूत मिला है इसी के साथ चीनी गैर मुल्की शहरी जिसका नाम जोंग भी बताया जा रहा है जिसको इस वक्त अडियाला जेल भिजवा दिया गया है और इस पर दिफात जो लगी है उसमें 11, 12, 13, 14 इस्लामाबाद फूड सेफ्टी एक्ट के तहत इसमें शामिल की गई है जो दफात है मुलजिम को चौदाह रोजा या बारह रोजा जिसमानी रिमांड पर मुंतकिल कर दिया गया है अडियाला जेल इसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई का मुताबा किया जा रहा है लेकिन साथ में ये खबर भी सामने आ रही है कि प्रॉपर चाइनीज जो कंपनी थी ऑफिशियल तीन कंपनीज जो थी वो इनके साथ रजिस्टर्ड थी जहां पर यह तमाम का तमाम जो गधे का गोश्त था सप्लाई किया जा रहा था और इस इस बात से जाहिर होता है कि गोश्त की जो बरामद थी वो मखसूस गैर मुल्की सार्फिन के लिए पैक किया जा रहा था ना कि ये पाकिस्तानियों के लिए पैक किया जा रहा था ये बात बिल्कुल दुरुस्त है मुझे याद है कि हमारे घर के साथ ना कुछ अरसा पहले कोरियनज आए थे रहने के लिए ना पाकिस्तान की बात है ये तो वो कोरियंस किसी प्रोजेक्ट के सिलसिले में वहां पर मौजूद थे तो उन दिनों वहां पर बहुत सारे मेंढक होते थे तो वो रात को वो पकड़े होते थे और अक्सर हम लोग उनसे पूछते थे तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमें बहुत अच्छा लगता है क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा डडू हैं वो उसको डडू रहे थे कि यहाँ पर बहुत ज्यादा क्वान्टिटी है तो हमें ये चीज बहुत अच्छी लगती है और एक दफा हमारा उनके घर जाना हुआ तो हमने देखा कि वो जो फ्रॉग थे उन्हें आ, सुखा कर उनको दीवार के ऊपर हैंग करके टेप से वो उनको कोई पूजा शूजा भी उनकी करते थे तो इस तरह की चीज़ें मैं उस वक्त छोटी थी देखी तो बड़ी अजीब लगी और वो लोग ये समझते थे कि पाकिस्तान एक बड़ा अच्छा मुल्क है क्योंकि यहाँ पर ये तमाम चीजें जो हम पैसों से खरीद कर खाते हैं वो हमें फ्री में मुयसर है तो इसी तरह चाइनीज ने सोचा होगा कि इधर इतने खोते हैं ये तो खोतों का सही इस्तेमाल नहीं करते तो चलो हम ही खोतों का इस्तेमाल करें तो देख लीजिए किसी भी चीज को छोटा नहीं समझना चाहिए आज देखे खोतों की वैल्यू कहां जा पहुंची है पाकिस्तानियों के वीजे नहीं लग रहे और खोता देख लें आप पैक होकर चाइना तक पहुंच रहे बगैर वीजे के इसी के साथ आपको ये भी बताने वाली हूँ कि कार्रवाई जो है वो फूड फूड अथॉरिटी ने की है और इस वक्त सोशल मीडिया पर मीम्स की भरमार हो रही है इस्लामाबाद का खासा मजाक बनाया जा रहा है और इस्लामाबाद के लोगों को कहा जा रहा है कि कैसा रहा जी आप लोगों ने भी गोश्त जो है गधे का वो चखी लिया है लाहौरियों के बाद इस्लामाबाद का आता हुआ नंबर जो है लोगों के अंदर तंजो मजाक का जो है एक सिलसिला शुरू हो गया है मजाक अपनी जगह लेकिन अल्लाह तला हराम से हर किसी को बचाएं इसी के साथ हकूमत से मुतालबात किए जा रहे हैं कि ऐसे जो वेलफेयर एसोसिएशन है इस्लामाबाद में सरकारी और मुनजिम किस्म के फॉर्म हाउस कायम करने चाहिए जहां पर लोगों को मुनासिब और आ, हलाल जो है फूड वो प्रोवाइड किया जाए और इस तरह के जुरायम जो है वो दोबारा ना हो सके अवामी शौर के लिए कहा जा रहा है कि कभी भी गैर मयारी और सस्ता गोश्त जो है वो कतल ना खरीदे बाजुकात तो ऐसा होता है कि जब हम गोश्त लेने जाते हैं तो जी यहाँ पर रेट है 200 तो वहां पर लगा हुआ है 150 है 200 रेट में 150 कैसे हो गया चलो 150 वाला खरीद लेते हैं तो डेफिनेटली हो सकता है मरी भी मुर्गी 150 में आपको मिल रही है और आपने खरीद ली इस खुशी में कि जी मैंने तो आज बड़ा जिस सस्ता करा लिया वैसे पाकिस्तानी औरतों की ये भी आदत है मैं खुद भी पाकिस्तानी हूँ पाकिस्तानी कहीं जा रही हूँ हम खातन की आदत है कि सस्ती चीज़ की तरफ हम बड़ी अट्रैक्ट होती हैं और बड़ी जल्दी भागती भी जाती हैं लेकिन खाने के मामले आप में आप लोगों को कभी भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए और हमेशा आ, सही और गलत का जो है वो आपको अंदाज़ा होना चाहिए और अगर कहीं भी कभी भी आप ऐसी कोई चीज़ देखें जिस पर आपको शुभ हो हराम का या आपको लगे आ, किसी गोश्त पे या किसी आ, भी के बारे में भी आपको फील होता हो कि यहाँ पर कुछ इस तरह की गैर सरगर्मी या इस तरह का कुछ हो रहा है तो डेफ़िनेटली इस चीज़ को रिपोर्ट करें इस पर खामोश ना रहें क्योंकि अगर आप खामोश रहते हैं और वो हराम कहीं किसी और तक पहुंच जाता है और वो अनजाने में खा लेता है तो उस गुनाह में आप भी उतने ही मुलविस हैं जितना कि जिसने वो हराम आगे प्रोवाइड किया तो खैर एहतियात कीजिए बच कर रही खुद भी मोहतात रहिए और दूसरों को भी दूसरों का भी ख्याल रखिए क्या कहना चाहेंगे इस पूरे वाक्य के हवाले से आइए कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिए और इस्लामाबाद वालों आप लोग बेफिक्र हो जाओ ये गोश्त आप लोगों के लिए नहीं था ये सारी की सारी सप्लाई चाइना जा रही थी शुक्र है शुक्र है मुसलमानों में अब भी स्टिल इतना तो शा है वैसे अल्लाह ताला मुसलमानों को हिदायत दे और हलाल और हराम की पहचान बताए और उनको बताए कि किस तरह बचना है आइए कमेंट सेक्शन में अपनी राय दीजिए इस वीडियो से मुतल फीडबैक अपना लाजमी दीजिएगा और अगर आप लाहौरी हैं तो क्या कभी ऐसा इतफाक़ हुआ गदा खाने का या आपको पता ही नहीं है जो भी ये कहना चाहते हैं आइए कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए मुझे दीजिए इजाज़त फिर मिलेंगे टिल देन टेक केयर अल्लाह हाफिज